हेलो नमस्ते दोस्तों और सभी व्यूअर्स को विकास टीम की ओर से श्री राम नवमी की ढेर सारी शुभकामनाएं। और फिलहाल गाइस देखिए हम अनगोल में है, बेलगाम में है। पीछे सेटअप ऑलरेडी हो चुका है और कुछ ही देर में वीडियो में आपको डीजे का साउंड सुनाई देगा। मेरे चैनल पे नए हो और अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो गाइस सब्सक्राइब वाला बटन जरूर क्लिक कीजिए। चलो इस वीडियो को ठोके लाइक।